ये हमारे पास सैमसंग का A53 फ़ोन आया है जिसके अंदर प्रॉब्लम है, नो स्विचिंग फ़ोन है। तो ये फ़ोन तो मैंने ओपन कर लिया और मैंने प्रॉब्लम भी देख लिया है। तो मेरे को लग रहा है कि ये जो डीपली जो प्रॉब्लम है ये फ़ोन के अंदर जिस तरह से मैंने फाइंड किया है वो आपके साथ शेयर करना बनता है। तो इसके लिए मैंने फ़ोन तो ऑलरेडी ओपन कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि ये मैंने प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया। तो वही वीडियो के अंदर मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो आप वीडियो में बने रहिए और देखिए कि एक आईसी का प्रॉब्लम आता है तो उसको कैसे फाइंड करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं। अभी इसको मदरबोर्ड को निकाल के देखेंगे। सीपीयू के साइड वो टेस्ट पॉइंट है। वो टेस्ट पॉइंट से ही मेरे को पता चला है कि ये फ़ोन के अंदर आईसी का प्रॉब्लम है। ये देखो, ये मैंने ऑलरेडी स्क्रैच करके रखा है क्योंकि पहले मैंने चेक कर लिया। अभी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अगर एक फ़ोन के अंदर प्रॉब्लम आता है और फ़ोन डेड कंडीशन में आता है तो आप उसको कैसे डायग्नोस करते हो और कैसे फॉल्ट को फाइंड करते हो, वो ही दिखाने की कोशिश की है मैंने। तो चलिए सबसे पहले हम चेक करेंगे। मदरबोर्ड को इसके फ्लेक्सिबल के साथ कनेक्ट कर देते हैं। जो डिस्प्ले कनेक्टर और चार्जिंग का भी सेम ही है। मैं इसको अच्छी तरह से सेट कर देता हूँ तो आपको दिखाई दे। ये वाला टीपी पे चेक करना है। मल्टीमीटर को मैं सेट कर देता हूँ। मल्टीमीटर को मैंने बजर की रेंज में सेट करके रखा है। तो हम क्या करेंगे, बजर की रेंज में चेक करेंगे रीडिंग। चार्जिंग केबल लगा के और रीडिंग चेक करेंगे। चार्जिंग का केबल लगा देना है, उसके बाद में ये रीडिंग चेक करना है कि कितना रीडिंग आता है। देखो, मैंने चार्जिंग केबल लगाया। अभी हम यहाँ पे रीडिंग चेक करेंगे। शायद अच्छी तरह से प्रूफ नहीं रखा है मैंने। अच्छी तरह से सेट करके प्रूफ रखता हूँ। ब्लैक रेड प्रूफ को मैंने ग्राउंड किया, ब्लैक प्रूफ से चेक करना है। देखो 380 समथिंग आ रहा है। अभी मैं ये रेड प्रूफ से चेक करूँगा। देखो, ब्लैक प्रूफ को ग्राउंड किया और रेड प्रूफ से चेक करना है। ये देखो 816 समथिंग आ रहा है। इतना नहीं आना चाहिए। चार्जिंग केबल लगा देते हैं उसके बाद में अगर फ़ोन ओके कंडीशन में है तो इतना रीडिंग नहीं आना चाहिए। देखो, ये रीडिंग बहुत ही कम आ रहा है, आप देख सकते हो 817 समथिंग। ये रीडिंग 1000 के ऊपर 1200-1300 के साथ वेरिएशन वाला रीडिंग होता है, वो रीडिंग नहीं आता है। अभी वोल्टेज चेक करते हैं। 1.8 वोल्टेज प्लस 1.8 वोल्टेज समथिंग आना चाहिए। यहाँ पे पल्स वोल्टेज आते हैं। देखो, मैंने केबल लगा के रखा है, आपने मैं दिखा सकता हूँ मैं आपको। ये आप देख सकते हैं वोल्टेज भी नहीं आ रहा है। वोल्टेज आउट ही नहीं हो रहा है, मतलब इनपुट होता ही नहीं है। आप देख सकते हैं वोल्टेज भी नहीं मिल रहा है। तो ये जो लाइन आती है वो पावर आईसी से आती है। फिर
फिर से रीडिंग दिखाता हूँ। देखो, ये चार्जिंग केबल लगाने देने के बाद ये रीडिंग इतना आता है, 818 समथिंग आते हैं। वो उतना नहीं आना चाहिए, ज़्यादा आना चाहिए। तो ये लाइन पावर आईसी से आती है, तो पावर आईसी का ही मेरे को प्रॉब्लम लग रहा है। तो एक बार क्या करते हैं, ओपे का पतरा तोड़ के उसको, वो पावर आईसी को रिप्लेस करके या रिवॉल्व करके देखते हैं कि क्या हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। तो चले पहले पतरे को काट देते हैं। अब ये वाले आईसी को हम निकालेंगे और देखेंगे। तो चलो आईसी को निकाल देते हैं। आईसी हीट हो चुका है। हम आईसी को उठाने जाएंगे। ये देखो, आईसी को मैंने उठा दिया। हाँ, ये आप देख सकते हो। ये देखो, ये एक लेग निकल गया है। वो आईसी, इसका मतलब ये है कि शायद आईसी ओके है। ये लेड ही, ये जो लेग दिख रहा है वो ही निकल गया है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, वो लेग को बनाना पड़ेगा। तो इसके लिए नीचे के बोल्ट को पहले अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे। उसके बाद में हम ये बोल्ट को बनाएंगे जंपर वायर की माध्यम से। तो चलिए पहले नीचे के बोल्ट को क्लीन कर लेते हैं अच्छी तरह से। उसके बाद में हम वो जंपर से बोल्ट बनाएंगे। चलो।
हमने यह बॉल को बना दिया। अब यूवी ग्लू से उसको ड्राई करके चिपका देंगे। उसके बाद में स्क्रैच करके आईसी को रिबॉल्व करके फिर उसको बिठा के हम देखेंगे कि क्या हमारा जो नो स्विचिंग फ़ोन है उसका प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं, और जो वो मैंने रीडिंग दिखाया था वो रीडिंग सही से आता है कि नहीं। चलिए, तो वो सबसे पहले हम यूवी ग्लू लगा देते हैं, उसके बाद में फ़ोन ऑन करके देखेंगे।
हमने ये आईसी को बिठा दिया है। अब हम चेक करेंगे। मैं इसको अच्छी तरह से क्लीन कर देता हूँ ऊपर से, जो फ्लक्स लगा हुआ था वो क्लीन हो जाए। तो क्लीन तो मैंने कर दिया। अब इसको मदरबोर्ड को उसकी बॉडी के साथ कनेक्ट करेंगे, फ़ोन की बॉडी के साथ। फ्लेक्सिबल को मैं लगा देता हूँ। बैटरी को लगा के चार्जिंग में चेक करेंगे कि क्या हमारा फ़ोन चार्ज होता है कि नहीं, ऑन होता है कि नहीं, लोगो आता है कि नहीं, वो हम चेक करना है। ये मैंने चार्जिंग लगा दिया। ये देखो लोगो आ गया, आप देख सकते हैं। इसका मतलब ये था कि ये वो पावर आईसी का ही प्रॉब्लम था हमारे फ़ोन के अंदर। वो लेग वो डैमेज हो गया था, उसकी वजह से ये फ़ोन ऑन नहीं हो रहा था। आप देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, वो हम वोल्टेज वो रीडिंग के साथ चार्जिंग केबल लगाने के बाद वो रीडिंग चेक करते हैं, वो अब अभी कितना आता है। ये फ़ोन ऑन हो जाने के बाद चार्ज अभी आप देख सकते हैं, ये लोगो दिख रहा है। उसके बाद में अभी ये वहाँ पे क्या स्थिति है जहाँ पे हमने वो चेक किया था टीपी के साथ, क्योंकि रेड प्रोब से हमने चेक किया था तो 800 समथिंग आ रहा था। क्योंकि इतना तो नहीं आना चाहिए। अगर चार्जिंग केबल लगा देते हैं उसके बाद में ये टीपी पे चेक करते हैं तो कम से कम 1200 1300 या 1000 के ऊपर वो जो रीडिंग है वो वेरिएशन वाला रीडिंग मिलना चाहिए हमें। तो अभी हम देखेंगे कि यहाँ पे कितना आता है, और 1.8 वोल्टेज भी आना चाहिए, वो भी आता है कि नहीं। ये मैंने केबल तो लगा दिया, आप देख सकते हैं। अब हम चेक करेंगे। सबसे पहले वोल्टेज चेक करेंगे 1.8 वोल्टेज आता है कि नहीं, जो इससे पहले नहीं आ रहा था। ये आप देख सकते हैं 1.8 वोल्टेज आ गया। अब हम बीप बजर में चेक करते हैं। रेड प्रोब से मैं चेक करता हूँ, ब्लैक प्रोब को ग्राउंड किया है। आप देख सकते हो रेड प्रोब, ये देखो रेड प्रोब से मैं चेक करने जा रहा हूँ। यह देखो 1800 से ऊपर वेरिएशन हो रहा है, आप देख सकते हो। ये देखो उससे पहले 800 आ रहा था, अभी ये देखो ये वेरिएशन हो रहा है। सही कंडीशन में इतना ही वेरिएशन वाला रीडिंग होना चाहिए, आप देख सकते हैं। मैंने ब्लैक प्रोब को ग्राउंड किया, रेड प्रोब से चेक कर रहा हूँ। अभी रेड प्रोब को ग्राउंड करके ब्लैक प्रोब से चेक करता हूँ, और चार्जिंग का केबल लगाया हुआ है मैंने। ये आप देख सकते हो। ये देखो 1700 समथिंग आ रहा है, ये आप देख सकते हो। इससे पहले बहुत ही कम आ रहा था ब्लैक प्रोब से भी। फिर से मैं एक बार दिखाता हूँ रेड प्रोब से, आप देखो अभी वेरिएशन होगा। आपने देख लिया मैंने कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व किया। अगर आपको स्कीमेटिक डायग्राम का नॉलेज है तो इस तरीके का आप डीपली भी काम कर सकते हो। आपको ऐसे ही पता चल जाएगा, एक टीपी से ही पता चल जाता है कि आईसी फॉल्टी है कि नहीं है। मैं आईसी निकालूँ तो क्यों निकालूँ, आप 100% श्योर होना चाहिए। ये फ़ोन में ऐसा ही था, मैं 100% श्योर था कि ये आईसी से ही फॉल्ट है, क्योंकि वहाँ पे रीडिंग बहुत ही कम मिल रहा था और वोल्टेज भी नहीं आ रहे थे। अभी ये फ़ोन को मैं ऑन करके ऑन ऑन करने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि बैटरी लो है। वो पहले हम चेक करेंगे बैटरी चार्ज है कि लो है। ये देखो 11 पे है, चार्ज 11 दिखा रहा है, इसका मतलब फ़ोन ऑन होगा।
अभी बूटिंग प्रोसेस में है फ़ोन, थोड़ा टाइम लगेगा, फ़ोन ऑन हो जाएगा। ये देखो फ़ोन ऑन हो गया है, फ़ोन कम्प्लीटली ऑन हो गया है, आप देख सकते हैं। देखो टच भी काम कर रहा है, आप देख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, तो मेरे को नेक्स्ट अगर वीडियो बनाने में अगर वीडियो बनाऊँ तो मेरे को अच्छा लगे। तो चलिए मिलते हैं कोई नए फ़ोन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।